ये बिल्ली पहले बाघ के बच्चों को फिर शेर के बच्चों को उठाकर भागती है तो उनकी मम्मियां बिल्ली के पीछे लग जाती हैं। बिल्ली बहुत मुश्किल से अपने घर पहुंचती है। इसके बाद बिल्ली एक गाय को पकड़ने जाती है, गाय को पकड़कर घर ले आती है। फिर सब बच्चे गाय का दूध पीते हैं और इसके बाद बिल्ली मुर्गियां भी ले आती है। सब बच्चे चिकन खाते हैं और बड़े हो जाते हैं। कुछ दिनों बाद जंगल के सारे जानवर बिल्ली को मारने आ जाते हैं। ये देखकर एक बाघ बाहर आता है तो ये सब भाग जाते हैं, लेकिन ये सब आपसे एक लाइक चाहते हैं।